سماعك. اوكي سو 13 ام 1 13 ام 2 دین فلیٹ رائٹ. سو بیٹر رہے گا کہ تھوڑا سا 13 فلیٹ ہاں ناٹ فلیٹ اونلی. ایم ون میں ہمیشہ گیپ زیادہ ہوتے ہیں, نیڈلس ویسے بھی 13 ہوتے ہیں. ایگزامپل دکھاتا ہوں, 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 and 7 اس کا جو گیپ بیچ جو ڈاٹ کے بیچ کے گیپس ہیں وہ بہت زیادہ سٹسڈیز ہوتے ہیں. ایگزامپل یہ والا گیپس ہوتا ہے بہت زیادہ سٹسڈیز ہوتے ہیں رائٹ. مسالا دین ایم ٹو کے بہت زیادہ پاس ہوتے ہیں 6 1 2 3 4 5 6 7 یہ اتنا پاس ہوتا ہے. اس کی وجہ سے اس سے اسموتھ شیڈنگ آتی ہے اینڈ اس سے بھی اسموتھ شیڈنگ آتی ہے پر تھوڑا سا رف ہوتا ہے. اس میں گیپس آپ کو ٹیکسچر وغیرہ جیسے چاہیے اسکن کے یا کوئی آبجیکٹ کے سو اس سے ہم کام کر سکتے ہیں اچھے سے رائٹ. پر آپ کو ایک دم اسموتھ چاہیے اسکن جیسے گرلی اسکن یا ہیئرس وغیرہ تو اس کے لیے یہ اچھا بیٹر ہے. دین یہاں پہ ٹیکسچر وغیرہ کے لیے بہت زیادہ بیٹر ہے رائٹ. دین فلیٹ فلیٹ ہمیشہ ابھی 13 فلیٹ ہے تو 13 نیڈل آبویسلی رہیں گے, 7 فلیٹ ہے تو 7 نیڈلس آبویسلی رہیں گے, 13 میگ ہے تو 7 ایم ٹو ہے یا 7 ایم ون ہے تو اس میں بھی 7 نیڈلس ہوں گے. تو ویسا وہ ویسے نیڈلس پھر گرپ پکڑ لیں گے رائٹ. سو میں نے اوپر 6 نیڈلس ہیں نیچے اور نیچے 7 نیڈلس ہے, اوپر 6 نیڈلس ہے اور نیچے 7 نیڈلس ہے. سو اس سے 13 میگن ایم ٹو بنتی ہے اور ایم ون بھی بنتی ہے. بس ڈفرینس ہے گیپ, یہ 13 ایم ون ہے اس میں زیادہ گیپ ہوتا ہے اور 13 ایم ٹو میں گیپ کم ہوتا ہے یا 7 ایم ٹو میں گیپ کم ہوتا ہے اور 7 ایم ون میں گیپ زیادہ ہوتا ہے یا کوئی بھی نیڈلس ہے 12 ایم ون یا 11 ایم ون اس میں بھی وہی ڈفرینس ہے ایم ون اور ایم ٹو سے. یہی ڈفرینس ہے کہ آپ کو سمجھنا چاہیے کہ ایم ون ہمیں چاہیے یا ایم ٹو چاہیے, پر ڈفرینٹ کہ ورک کیسا ہے. شیڈنگ تو دونوں میں سے بھی اچھا آئے گا پر ایک ایم ون میں آپ کو ٹیکسچر اچھے سے مل سکتے ہیں مطلب اس کو اچھے سے یوز کریں گے تو, اور ایم ٹو میں آپ کو اسموتھ شیڈنگ چاہیے تو آپ اسموتھ شیڈنگ کے لیے ایم ٹو یوز کر سکتے. ایسا نہیں کہ آپ ٹیکسچر نہیں کر سکتے پر ٹیکسچر آپ کو ایم ون میں اچھے سے آئیں گے. جیسے آپ کو پتا ہے آپ کو رائٹ برش ہوتا ہے کوئی ہاگ ہیئر برش ہو یا پینٹڈ برش ہو جو پینٹنگ کے جو برش ہوتے ہیں اس میں بھی ہمیں بہت زیادہ برشنگ کے مطلب ٹیکنیکس ملتے ہیں. جیسے ایگزامپل سیبل ہیئر برش مطلب تھوڑا سا اینیمل کے ہیئرس ہوتے ہیں اس میں بہت زیادہ سافٹ ہوتے ہیں ہیئرس ہوتے ہیں. ہاگ ہیئر میں آپ کو الاسٹک مینس آپ کو پلاسٹک کے برش ملتے ہیں پر وہ بہت زیادہ ہارڈ ہوتے ہیں. تو وہی فرق ہے اس میں, کام کو وہی ملے گا پر ہارڈ اسٹروک اور سافٹ اسٹروک میں بہت زیادہ فرق پڑتا ہے. تو میں یہی بتا رہا ہوں آج رائٹ. دین فلیٹ میں بھی وہی ہے, فلیٹ میں آپ کو پاس ہوتا ہے چپک کے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 یہ فلیٹ کا ڈیفینیشن ہے رائٹ. اس میں نیڈل بہت زیادہ چپک کے ہوتا ہے رائٹ. یا پھر وہ 7 فلیٹ ہو یا 11 فلیٹ ہو یا 12 فلیٹ ہو وہ کیسے بھی پر اس میں آپ کو چپک ملیں گا. سو ابھی ہم اسکن پیڈ پہ کام کرتے ہیں تو یہاں پہ ہم پہلے جو اسپیشل ہے جیسے ایم ون کس کے لیے اسپیشل ہے, ایم ٹو کس کے لیے اسپیشل ہے رائٹ, دین فلیٹ نیڈل کس کے لیے اسپیشل ہے, دین راؤنڈ میگنم کس کے لیے اسپیشل ہے. سو ہم ابھی وہی کرتے رائٹ. سو 13
13 then flat 13 m2 right 13 round magnum so it's a m1 सबकी अलग अलग डेफिनेशन होते हैं सबका अलग अलग टेक्निक होते हैं तो आई गेस मेरी टेक्निक अलग है एंड सबकी शेडिंग की टेक्निक्स भी अलग होती है राइट कोई सर्कुल सर्कुलर स्क्रिबल करता है तो कोई एकदम लाइन लाइन में नहीं करता लाइन लाइन में शेडिंग करते हैं सो हम यहाँ पे पहले हम लाइन करते हैं ये एम वन है सो फर्स्ट हम लाइन करते हैं अगर सबने देखी है कि डबल लाइन आती है इसमें M1 से सो ये लाइन के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं है एंड अभी हम यहाँ पे स्क्रिबल करते हैं स्क्रिबल मीन्स थोड़ा सा टेक्चर्स सो कोई भी टेक्चर्स हो तो यहाँ पे हम स्क्रिबल करते हैं वाओ दिस इज गुड ये अच्छा है इसमें आपको टेक्सचर अच्छे से मिलते हैं M1 से टेक्सचर अच्छे से मिलते हैं तो आई गेस टेक्सचर के लिए M1 इज गुड एंड देन यहाँ पे हम फीलिंग करते हैं M1 से फीलिंग कैसी होती है सबका अलग अलग टेक्निक है कोई स्क्रिबल मतलब सर्कल सर्कल करते हैं तो कोई ऐसे भी करते हैं राइट कोई क्रॉस हैचिंग टाइप करते हैं फीलिंग इट्स नॉट बैड ठीक ठाक है फीलिंग इतनी अच्छी नहीं है क्योंकि नीडल इज शेड है राइट ये शेडिंग के लिए अच्छी नीडल्स है फीलिंग इतना अच्छे से पैक नहीं कर पा रही है क्योंकि इसके गैप्स बहुत ज़्यादा है नीडल के जो नीडल का जो गैप्स है वो बहुत ज़्यादा दूर दूर है तो इसकी वजह से इसकी फीलिंग इतनी अच्छी नहीं आ रही है देन हम यहाँ पर शेड कर सकते अभी शेड करते हैं वाह शेडिंग के लिए इज गुड राइट देन टेक्सचर शेडिंग से यहाँ पे मतलब बहुत ज़्यादा डॉट डॉट शेड हो रहा है तो आई गेस M1 इज़ बेटर कि शेडिंग के लिए अच्छी है एंड देन उसके बाद टेक्सचर जैसे स्किन के लिए स्किन का टेक्सचर ऑब्जेक्ट टेक्सचर या कोई टेक्सचर्स होते हैं राइट टेक्सचर वाली जो शेडिंग होती है उसमें हम M1 यूज़ अच्छे से यूज़ कर सकते हैं क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा नीडल के जो गैप्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा दूर दूर होते हैं तो इसकी वजह से टेक्सचर आपको अच्छे से मिलेंगे एंड देन ये हो गया M1 के डेफिनेशन एंड देन स्पेशली आई गेस M1 फीलिंग के लिए इज़ नॉट गुड बट टेक्सचर एंड देन शेडिंग के लिए अच्छी है लाइन के लिए भी बिल्कुल अच्छी नहीं है देन हम अभी M2 स्टार्ट करते हैं M2 के लिए लाइन थोड़ी और ज़्यादा
क्लोज मिलेंगी, जो ऊपर की डबल लाइन आती है वो इतनी इतनी ज़्यादा नहीं दिखेगी, पास दूर नहीं दिखेगी, बस यही होगा और कुछ नहीं होगा। और एम टू से कोई लाइन करता नहीं है मोस्टली, एम वन से। मैंने बोला ही ना, ऊपर की लाइन एकदम मर्ज हो गई क्योंकि बहुत ज़्यादा पास होती है एम टू, एंड देन अभी हम स्क्रिबल चेक करते हैं। यार आई लाइक एम टू यार, सीरियसली बहुत ज़्यादा अच्छी है, आई गेस स्मूथ शेडिंग के लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। उसका जो ग्रिप होता है नीडल का वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। एकदम पाउडर शेडिंग कैसी होती है तो वैसी शेडिंग आती है इसमें। देन अभी आया फीलिंग, गेस फीलिंग ठीक ठाक है, इतना भी अच्छा नहीं है बस। हाँ पर M1 से ज़्यादा अच्छी पैकिंग कर सकते हैं हम फीलिंग में, इतनी तो गारंटी है। और तो हम शर्ट शेड कर सकते हैं, शेडिंग में तो यार बहुत ज़्यादा अच्छी है, बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि शेडिंग बहुत ज़्यादा सॉफ्ट देती है। आई गेस स्कल्पचर टैटूज वगैरह, ऑब्जेक्ट टैटूज एंड स्किन के ऊपर का जो टेक्सचर्स होते हैं, आई गेस इससे हम अच्छे से स्मूथ शेडिंग कर सकते हैं। तो आई गेस वन पैकिंग में ही अच्छी सी शेडिंग आती है इसमें। मस्ट शेडिंग आती है इससे, पर M1 की शेडिंग और M2 की शेडिंग हम जब डिफरेंस चेक करेंगे तो M1 इज गुड क्योंकि M1 में ज़्यादा गैप्स होने के कारण उसकी शेडिंग बहुत ज़्यादा अच्छी आती है, और M2 में ज़्यादा गैप नहीं होने की वजह से उसकी फीलिंग और कलर पैकिंग, जैसे एग्जांपल हम कलर पोर्ट्रेट कर रहे हैं तो आई गेस उसके लिए अच्छी है क्योंकि हाँ उसमें ज़्यादा अच्छे से कलर प्रॉपर मतलब पैक कर सकते हैं। राइट, सो डिफरेंस चेक कर सकते हैं। राइट ये वाला M1 है और देन ये M2 है। राइट आई गेस M1 इज गुड राइट, पर M2 इज अ स्मूथ शेडिंग के लिए अच्छी है, पर लाइन भी ठीक ठाक करती है। आई गेस चेक कर सकते हैं यार बेटर, आई गेस M1 इज गुड, M2 भी इज गुड, पर टेक्सचर शेडिंग के लिए अच्छी है, देन स्मूथ शेडिंग के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है, एकदम डार्क फील अप वगैरह अच्छे से कर सकते हैं इसमें M2 से। अब हम 13 फ्लैट से लाइन करते हैं, लाइन वर्क करते हैं। इज ऑसम लाइन, मैं भी करता हूँ हमेशा 13 मतलब फ्लैट नीडल से तो मैं हमेशा लाइन करता हूँ। आई गेस बैक पीस वगैरह जब करता हूँ मैं तो लाइन वर्क इससे ही करता हूँ, आईज वगैरह की लाइन, नोज के डेप्थ वगैरह, देन आईब्रो वगैरह, देन बियर्ड्स वगैरह, मस्त लाइन आती है यार।
जैसे हम 3RL वगैरह या 5RL या 9RL से करते ना, तो वैसा ही लाइन आती है, शार्प एंड प्रॉपर. दिस इज गुड. देन स्क्रिबल, स्क्रिबल भी अच्छी आती है. देन फीलिंग तो बोलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम ट्राइबल्स वगैरह करते हैं तो हम हमेशा फ्लैट नीडल से ही करते हैं, राइट? तो सबको पता ही है कि फीलिंग कितनी अच्छी आती है फ्लैट से. एकदम प्रॉपर ब्लैक, अगर सबसे तो डिफरेंस है. मोस्टली शेडिंग भी करते हैं लोग फ्लैट से, ऐसा कि नहीं, शेडिंग के लिए भी अच्छी है. के गैप कम होने की वजह से, नीडल का जो गैप होता है बीच का, वो कम होने की वजह से उसकी और ज़्यादा स्मूथनेस अच्छे से आती है, राइट? उसमें आपको टेक्सचर नहीं मिलेंगे, इसमें आपको प्रॉपर स्मूथ शेडिंग मिलेगी फ्लैट से भी. इसलिए इसलिए जो भी मतलब एज पार्ट होता है कोई भी, जब हम टैटू करते हैं तो उसका एंड पार्ट या एज पार्ट या सॉफ्ट शेडिंग करते हैं, तो इसकी वजह से हम कर सकते हैं अच्छे से. इससे कलर पैकिंग अच्छे से होती है, राइट? फ्लैट से, राउंड मैग्नम से भी कलर पैकिंग अच्छी होती है. M1, M2 एंड देन फ्लैट, ये सारे नीडल से कलर पैकिंग अच्छी होती है. 13 मैं बोलूँगा कि राउंड मैग्नम से भी अच्छी पैकिंग होती है. राउंड मैग्नम, स्मूथ शेडिंग, सॉफ्ट शेडिंग, मैग्नम का यही काम है. इसलिए मैग्नम को मतलब मैग्नम का यही है कि आप अच्छी शेडिंग अच्छे से कर सकते हो. देन फ्लैट नीडल से आप फीलिंग अच्छे से कर सकते हो, पर आप फीलिंग आप राउंड मैग्नम से या M2 से करोगे तो इतनी अच्छी नहीं आएगी, पर फ्लैट से जो आएगी वो बहुत ज़्यादा अच्छा होगी. उसमें सिर्फ नीडल एक ही लाइन में होते हैं, ना ही ऊपर नीचे होते, तो इसकी वजह से वो अच्छे से ग्रिप पकड़ता है. सो हम पहले नीडल के बारे में बात करते हैं, क्योंकि अभी टाइम है तो हम भले लास्ट हो चलेगा, बट जब हम नीडल, कोई भी नीडल डालते हैं तो हम हल्के हाथ से डालो, सॉफ्टली, क्योंकि थोड़ा भी ट्यूब में खराब एजेस चले गए तो फिर वो डैमेज हो सकती है नीडल. तो स्लोली स्लोली डालो, राइट? देन उसके बाद फिर यहाँ से स्टार्ट एंड देन राइट साइड, राइट साइड में आपको इस साइड, राइट साइड देन सेट करके प्रॉपर. सो टाइट फर्स्ट एंड देन प्रॉपर सेट करो, राइट? ये हो गया हमारे नीडल. सो मैग्नम हमेशा ऐसे ही करना चाहिए, क्योंकि मैग्नम में डैमेज होने का चांसेस बहुत ज़्यादा होता है जब हम मशीन लोड करते तब, राइट? अब भी है राउंड मैग्नम, इसे कर्व मैग्नम बोलते हैं, इसको कोई भी मैग्नम भी बोलता है, राइट? द 13 राउंड मैग्नम लाइन नॉट गुड, सीरियसली बोलो तो. वन स्ट्रोक किया तभी भी इतनी अच्छी से लाइन नहीं आ रही है, क्योंकि उसके शेडिंग ही इतनी मतलब कर्व होती है, तो इसकी वजह से वो उसकी नीडल ही इतनी कर्व होती है कि वो अच्छे से लाइन नहीं दे पाएगी. सिर्फ आगे के दो या तीन नीडल्स होंगे वही लाइन दे रहे, बस, और बाकी के नीडल तो ऊपर देते, राइट? तो इसकी वजह से नहीं दे पाएंगे.
देन स्क्रिबल आई गेस किसको समझ में नहीं आया होगा स्क्रिबल मतलब क्या. तो स्क्रिबल मीन्स सर्कल. आई गेस मैं स्क्रिबल इसके लिए कर रहा हूँ क्योंकि टेक्सचर इस लाइन टेक्सचर फीलिंग एंड शेडिंग राइट. तो इसके लिए मैं ये समझा रहा और कुछ नहीं. आई गेस टेक्सचर में आप कुछ भी ले सकते हो. फिर तो मैंने यहाँ पे सिर्फ सर्कल सर्कल लिया. टेक्सचर इज गुड सर इसलिए राउंड मैगनेट से टेक्सचर अच्छे से आते हैं. बट आपको एज नहीं मिलेंगे. जैसे एग्जाम्पल ये एज और ये एज नहीं मिलेंगे क्योंकि वो कर्व है इसलिए राइट. एंड देन फीलिंग फीलिंग ऑलमोस्ट यार नॉट गुड सीरियसली. ऑब्वियसली नॉट गुड फीलिंग आपको तो बिल्कुल नहीं मिलेगा क्योंकि ब्लैक लेके भी वो एकदम लाइट हो रहा है समझ जाने का कि उससे आपको शार्पनेस नहीं आएगी. और गलती से भी आप फीलिंग ना करो क्योंकि जो एजेस होते हैं फीलिंग के वो आपको अच्छे से नहीं मिलेंगे राउंड मैग्नम से. तो सोचना भी मत कि फीलिंग करो. शेडिंग बोलूँगा तो बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा कर्व मैग्नम है इसलिए. बट मोस्टली कर्व मैग्नम राउंड मैग्नम इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि ब्लेंडिंग के लिए यूज़ होता है. कोई भी हमें दो कलर मिक्स करने हैं दोनों कलर तो ब्लेंडिंग के लिए अच्छे से यूज़ होता है उससे. या कोई भी लाइट मिडल डार्क कोई भी कलर आपको अच्छे से मर्ज करना है तो मोस्टली M1 या M2 से बेटर राउंड मैग्नम अच्छे से करता है क्योंकि वो दोनों तरफ से सर्कल होता है. इसकी वजह से वो सॉफ्ट होता है. जैसे पेंटिंग ब्रश में फैन ब्रश होता है. आप एक बार गूगल पर सर्च करो फैन ब्रश आपको पता चलेगा. वो ब्रश सिर्फ ब्लेंडिंग के लिए यूज होता है. आपको एजेस सॉफ्ट चाहिए तो उसके लिए ही राउंड मैग्नम या राउंड ब्रश यूज होता है. आई गेस सब जगह आपको यहाँ पे एजेस नहीं मिलेंगे शेडिंग में. आपको सिर्फ सॉफ्ट हो सकता है. तो कोई भी लाइन में भी सॉफ्ट एजेस नहीं मिलेंगे ना ही स्क्रिबल में एजेस मिलेंगे ना ही फिलिंग में. तो बिल्कुल नहीं मिलेंगे एजेस. सोचना ही मत फिलिंग करना. और शेडिंग इज़ गुड बट आपको एजेस नहीं मिलेंगे. वही आपको सिर्फ ब्लेंडिंग कर सकते हैं. कोई भी दोनों कलर मिक्स करने के लिए आप सिर्फ उसको यूज़ कर सकते हैं राउंड मैग्नम. दैट इज़ गुड. अगर इसको फर्स्ट क्लीन करते हैं. सो 13M1 13M2 एंड देन 13 फ्लैट एंड देन 13 राउंड मैग्नम. ऐसा कुछ नहीं कि 13 मैंने लिया. आप यहाँ पे 7M1 भी ले सकते हो 7M2 ले सकते हो या 5M1 ले सकते हो. तो 13M1 मेरे पास था इसलिए मैंने लिया. देन सबसे थोड़ा बड़ा साइज होता है इसलिए थोड़ा अच्छा होता है समझाने के लिए. सो M1 से लाइन अच्छी नहीं आती. M2 से लाइन ठीक ठाक आती है और फ्लैट से ऑलमोस्ट अच्छी आती है. 13RM राउंड मैग्नम से लाइन बिल्कुल नहीं आती. पर राउंड मैग्नम से स्क्रिबल अच्छा होता है. M2 से स्क्रिबलिंग अच्छी होती है. फ्लैट से स्क्रिबलिंग भी बहुत अच्छी होती है. देन 13 मैग्नम राउंड मैग्नम से स्क्रिबलिंग इतनी अच्छी नहीं होती क्योंकि उसको एजेस नहीं मिलते. M1 से फीलिंग अच्छी नहीं होती. M2 से फीलिंग अच्छी नहीं होती. फ्लैट से फीलिंग अच्छी होती है बहुत ज़्यादा. पर 13RM से राउंड मैग्नम से फीलिंग बिल्कुल अच्छी नहीं होती. आई गेस M2 इज़ गुड फीलिंग के लिए ठीक ठाक. बट फ्लैट में एज अ ट्राइबल या नेम टैटूज या कोई भी एज अ फीलिंग प्योर ब्लैक फील करना है आपको ब्लॉक से तो इज़ गुड फीलिंग के लिए फ्लैट नीडल. M1 की शेडिंग बहुत अच्छी है. उसमें टेक्सचर बहुत अच्छे से कर सकते हैं. M2 से शेडिंग सॉफ्ट होता है. फ्लैट से शेडिंग बहुत ज़्यादा अच्छे से हो सकता है राइट. 13 राउंड मैग्नम से शेडिंग बहुत अच्छी होती है. बट मोस्टली इसको ब्लेंडिंग के लिए यूज़ होता है कलर पैकिंग या ब्लैक एंड ग्रे पैकिंग राइट. उसके एजेस के लिए बिल्कुल यूज़ मत करो क्योंकि आज एजेस के लिए आप फ्लैट यूज़ कर सकते हैं या राउंड मैग्नम यूज़ कर सकते हैं. बट इसको ये कर्व होने की वजह से इसको राउंड आप शेडिंग एजेस के लिए बिल्कुल मत यूज़ करो. इससे आपको प्रॉपर शार्पनेस नहीं आएंगे. दैट्स इट.